days later. A few moments later. 1 eternity later. Eventually. Meanwhile. पैसे बला दे आगे कुछ छोड़ दे थाई में बुला दे वही तो मोटरसाइकिल खड़ा है यार मेरे को क्या पता मोटरसाइकिल खड़ा है जी मेरा क्या करा उतने टोर पम देवे जेडा पाकिस्तान दे विच गांदान पे ना बर्बाद कीती पे तुसा मोटरसाइकिल मेरा हुन छिक गयो भला मैं क्या करा मैं करेगा फोन खड़ मैं क्या करा चलो ठीक है खड़ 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 चंगा वेल तू तेरे पीछे बैठी है मैं हेलो सर मैं इधर खड़ी हूँ एक लड़की ने लिफ्ट दी है मुझे जी उसने मेरी जेब से 50,000 रुपया भी निकाला और मेरा मोटरसाइकिल भी वो ले गए हैं ठीक है पीछे से लड़के हैं वो मोटरसाइकिल ले गए उनके पता नहीं भाई हैं उनके साथ कौन है जी मेहरबानी करें मेरी कंप्लेन लिखें ये मैं थोड़ी हम जी जी इनके भाई हैं वो मेरी भाई कहाँ है इनके भाई हैं ये मुझे कह रही थी मैंने ना लेने निकल जाना है मुझे उधर ड्रॉप कर देना और पीछे से उनके भाई आए हैं ये मेरी जेब से पैसे निकाल के भागी और वो आए मोटरसाइकिल ले गए हैं ये मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं जी जी ठीक है